अगर आप लोग को भी अप्लाई करना है क्रूज़ इंडस्ट्रीज़ में, नॉर्वेजियन क्रूज़, एडा क्रूज़, कार्निवल यूके, सो मेरे वीडियोस देखते रहिए। सून आई विल बी पोस्टिंग अबाउट हाउ टू apply on the cruise industries, how to prepare your CVs as an engineer if you are applying as a third engineer, or it can be used in any other departments, अगर आपको CV कैसे बनाना है वो जानना है, if you are looking for what are the questions asked by the HR and the engineering department during the interview, वो सब चीज़ भी मैं बताऊंगा मेरे वीडियोस में। अगर आपको जानना है कि कैसे कैसे क्वेश्चंस और कैसे कैसे आंसर्स आपको देने हैं, क्या चीज़ पे आपको ध्यान देना है इंटरव्यू में, बेसिकली वो लोग क्या देखते हैं आपके इंटरव्यू में। सो दिस आर द थिंग्स आई विल बी टॉकिंग अबाउट इन माय नेक्स्ट वीडियो। स्टे ट्यून्ड। थैंक यू, बाय बाय।